ये है अरमान मलिक की वाइफ पायल। ये आज दाल मखनी बना रही हैं। इन्होंने सबसे पहले कढ़ाई को चूल्हे पर रखा, उसमें घी डाल दिया है और इसमें इन्होंने यहाँ पर गरम मसाला ऐड कर दिया है। गरम मसाला पूरा होने के बाद इन्होंने कुछ मसाले इसमें डाले हैं, लहसुन अदरक डाला है और उसको बहुत अच्छी तरह से इन्होंने भून लिया है, फ्राई कर लिया है ताकि सारे मसालों की स्मेल चली जाए। ये इसको चला रही हैं अच्छे से। जब ये नमक टेस्ट किया इन्होंने और इन्होंने जो रात में दाल भिगा कर रखी थी उसको इसमें इन्होंने ऐड कर दिया और ऐड करने के बाद 2 से 3 खौल आने दी हैं और ये इसको बराबर चलाती जा रही हैं। उसके बाद ये